बंधुकोण जलवायु अनपरत परिवर्तन होउछे एवं एई बदलुथिबा ऋतुरे थंडा काशफली समस्या लागी रहुछे। एबेर समय प्रत्येक घरे काशफली समस्या लागी रहिछे। पिलाठू बुढ़ा समस्त को समस्या लागी रहुछे। सेथिपई आज मु आपनक सह गोटे कफ रेमेडी शेयर करिबे। आजर भिडियो आमे जानिबा आमे याकू केमिति बनैबा एवं एहार प्रयोग कि परि करिबा। आजर रेमेडी बहुत इफेक्टिव अटे। आपण यहाँ घरे बनै निहाती ट्राए करंतु। एथिपई आपनकु प्रथम सामग्रीर आवश्यकता पड़िबो ताहा अटे गोलमरीच। आपण यहाँ बाटी यार गुंड प्रस्तुत करंतु। यहाँ ग्राइंडिंग करी यार पाउडर बनांतु नाही। यहाँ आपण हेमदस्तारे बाटी यार फाइन पाउडर प्रस्तुत करंतु। आमे एथिपई 1/4 गोलमरीचर प्रयोग करिबा। यह आपणकर बहु वर्ष पुराणा काशफली समस्या को शेष करने यथेष्ट अटे। जदि आपणकर काशफली समस्या एवं आरंभ होइछि तेबे आपणकर काश तुरंत भल होइजिबो। एहार प्रयोग द्वारा आपणको रातिर निद मध्य भल हेबो। एथिपई आपणको द्वितीय सामग्रीर आवश्यकता पड़िबो ताहा अटे देसी गाई घी। आमे एथिपई 1 चमच बा 5 ml देसी घीर प्रयोग करिबा। आपण एहाकु अधिक मात्रा रे प्रयोग करंतु नाही। एबे एथिपई आपणको तृतीय सामग्रीर आवश्यकता पड़िबो ताहा अटे गुड़। बंधुकोण गुड़ कफनाशक होइथाए। एहा आपणको छाती रे कफ काढिबार काम करिथाए। पुराणारु पुराणा कफ जहा आपणको छाती रे जमा होई रहिछि ता तरळी बाहरी जिवो। उभय प्रकार काश रे एहा काम रे आसीबो। अर्थात कफवाला काश हेउ बा सुखिला काश उभय प्रकार काश पई एहा लाभदायक अटे। आजिर रेमेडी बहु वर्ष धरि यूज होई आसुछे। जो मानक आयुर्वेदिक नॉलेज अच्छे से काशफली समस्या को दूर करने यार प्रयोग कर आसुछंती। एबे जानिबा आपण याकू केमिति बनैबे। प्रथमे आपण एक पात्र गैस उपरे बसांतु। गैस रो फ्लेम लो रखंतु। एबे आपण साथरे 1 चमच देसी घी पकांतु। घी जेबे मेल्ट होइछिबो तापरे आपण एथरे 1 चमच गुड़र प्रयोग करंतु। एबे आपण एथरे 1/4 गोलमरीच गुंड पकांतु। एबे आपण याकू भल भाबरे बॉयल करंतु। देखिबे गुड़ भल भाबरे मेल्ट हेबाकू लागिबो। जेबे गुड़ मेल्ट होइछिबो तेबे आपण गैस बंद करि दियंतु। तापरे आपण याकू आउ एक पात्र को काढी नियंतु। अल्प उषुम थिला बेले आपण यार सेवन करंतु। जेबे राति शोइबाकू जाउछंती सही समय आपण यार सेवन करंतु। याकू उषुम उषुम खाइ नियंतु एवं घी को पी नियंतु। हेले ध्यान रखंतु यार सेवन पर आपण पानीर सेवन करंतु नाही। जदि आपण याकू खाइबा परे पानी किंबा क्षीरर सेवन करिबे तेबे औषधि काम करिबो नाही। सेथिपई यहा प्रति ध्यान रखंतु। यार सेवन करी देखंतु आपनको राति रे आदौ काश हेबो नाही एवं राति रे निद मध्य भल आसीबो। 2 ରୁ 3 थर यार सेवन द्वारा आपनको काशफली समस्या मूलरू शेष होइसिबो। प्रथम थर सेवनरू आपनको बहुत आराम मिलिबो। यार सेवन पिलाठू बुढ़ा समस्त सेवन करि परिबे। जदि पिलांकु देउछन्ते तेबे क्वांटिटी अधा करि दियंतु। एथिरु आपनको कोनोसी प्रकार क्षति पहुंचिबो नाही कारण एहा संपूर्ण भाबरे नेचुरल अटे। एबे मु आपनको 5टी एमिति जिनिस विषय कहिबी जहा कि आपनको कप समय खाइबा आवश्यक। जदि आपनको काशफली समस्या अछि तेबे आपण ई 5टी जिनिस को आपनको डेली डाइट रे शामिल करंतु। एथिरु आपनको निहाती फायदा मिलिबो। सर्वप्रथम जिनिस अटे महू। काशफली समस्या को दूर करने महूर सेवन निहाती करंतु। सेथिपई आपण 1 चमच महूरे 1/4 गोलमरीच गुंड मिसांतु। यह आपण दिन में कौन समय 2 ରୁ 3 थर सेवन करेंगे। एथिरु काशरे जबरदस्त फायदा मिलता है। द्वितीय सामग्री अटे गुड़। घी और गुड़ सह गोलमरीचर सेवन आपण किपरि करिबे ता तो आपण जानिले। एहा छडा दिन सारा आपण केबे भी गुड़र सेवन करेंगे। तिल गुड़ लड्डू खाईपारे, बादाम गुड़ चिकी खाईपारे, आपण अल्प अतास गुड़ खाईपारे। एथिरु काशरे बहुत फायदा मिलता है। यह छड़ा काश कंचा रसुणर सेवन करंतु। जदि आपण काशफली समस्या को शीघ्र ठीक करने चाहूँगी तेज सकाळु सकाळु कंचा रसुणर सेवन करंतु। 2ଟି रसुण पाखुड़ा चबई खाई नियंतु एवं तापर 1 ग्लास उषुम पानी पी नियंतु। रसुण एंटीऑक्सीडेंट एवं एंटी इन्फ्लामेटरी गुण में भरपूर अटे जहाँ गला कर्कश एवं गला फुलाफुली समस्या को ठीक करने साहाय्य करिथाए। काश कारण जदि आपणक लंग्स फुली जाइछि तेबे एहाको मध्य ठीक करिबो। यह छड़ा कंचा रसुणर सेवन द्वारा आपनको इम्यूनिटी भी शक्तिशाली हेबो। रोग प्रतिरोधक शक्ति बढ़िबो एवं आपण विभिन्न प्रकार रोगरू बंचिक रखिबे। यह छड़ा आपण काश पई लवंगर प्रयोग मध्य करिपारिबे। जदि आपनको बहुत काश होछि तेबे गोटी लवंग पाटी रे पकांतु एवं ताहाकु चुसंतु। एथिरे काशरे बहुत आराम मिलिबो। जदि आपनको फल खाइबा पसंद अटे तेबे काश पई आपण पाइनएप्पल बा सपुरीर सेवन करंतु। यह काश पई बहुत लाभदायक अटे। सपुरीर सेवन द्वारा आपको बहुत फायदा मिलिबो। आपण 1 ग्लास पाइनएप्पल जूस दिन में थरे सेवन करेंगे बा आपण याकू चोबई चोबई मध्य खाईपारे। ये 5टी जिनिस जदि आपणक डाएट रे शामिल करेंगे तेबे आपणक काशफली समस्या ठीक होता है।
काश ପାଇଁ ଆପଣ କ'ଣ ଖାଇବେ ନାହିଁ ସେଥିପ୍ରତି ମଧ୍ୟ ଧ୍ୟାନ ଦିଅନ୍ତୁ। ଯେତେ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଆପଣଙ୍କ କାଶ ଠିକ୍ ନ ହେବ ସେତେ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଆପଣ ଫ୍ରାଏଡ୍ ଫୁଡ୍ ଏବଂ ମଇଦା ଖାଆନ୍ତୁ ନାହିଁ। ଥଣ୍ଡା କାଶ ଭଳି ସମସ୍ୟାରେ ତେଲଭାଜି ଯେମିତିକି ଫ୍ରାଏଡ୍ ପଟାଟୋ, ପକୁଡ଼ି, ପରଟା ଏବଂ ମଇଦାରୁ ବନା ଜିନିଷ ଯେମିତିକି ବ୍ରେଡ୍, ପାସ୍ତା, ମ୍ୟାଗି, ମୋମୋସ୍ ଆଦି ଥଣ୍ଡା କାଶ ଭଳି ସମସ୍ୟାରେ ଖାଆନ୍ତୁ ନାହିଁ। କାରଣ ଏହିସବୁ ଜିନିଷ ଅନହେଲ୍ଦି ହୋଇଥାଏ ଏବଂ ଆପଣଙ୍କ ଥଣ୍ଡା କାଶ ଭଳି ସମସ୍ୟା ବଢ଼ାଇପାରେ। ସେଥିପାଇଁ ଏହିସବୁ ଜିନିଷ ପ୍ରତି ଧ୍ୟାନ ରଖନ୍ତୁ ଏବଂ ଆଜିର ଏହି ରେମିଡିର ସେବନ କରନ୍ତୁ। ଦେଖିବେ ଆପଣଙ୍କ କାଶ ଭଳି ସମସ୍ୟା ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଭାବରେ ଠିକ୍ ହୋଇଯିବ।